पहले मॉर्निंग में इशू आ रहा था, स्क्रॉल डाउन की प्रॉब्लम आती है, बिल्कुल भी नहीं कर रहा है प्रॉब्लम, मुझको लग रहा है क्या शॉर्ट की हो गया है क्या है। कोई भी चीज़ देखिए ना, मैं अभी दिखाता हूँ, लॉक है, प्रॉपर लॉक है, टॉर्च मारूं तो दिख रहा है, साफ दिख रहा है।